भाई लोग, ये बताना ये बच्चा किसका है। ये शायद हमको नीलकंठ का बच्चा लग रहा है। हमने इसकी जान बचाई है। अब इसको इसकी माँ के पास भेजना है। इसकी माँ का कहीं घोंसला है, देखना पड़ेगा कहाँ पे है। उसकी माँ के पास भेजना है, क्योंकि ये खाना खा नहीं रहा, पानी पी नहीं रहा। अब तो अपन जो इसे रख नहीं सकते। इसके लिए दुआएं मांगे सब लोग। इसकी नन्ही जान है। जीव तो ये हर इंसान में एक सा ही होता है, सबका बराबर होता है। लाइक करें इसके लिए दुआएं मांगे बंसी वाले से। ये सही है, पहचान करिए जी किसका है।